हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं मीना और मेरी चैनल मीना रेसिपीज में आप लोगों का स्वागत है। तो आज मैं बनाऊंगी इम्यूनिटी बूस्टर ड्रिंक जो आपकी इम्यूनिटी लेवल को हाई करेगा, आपको सर्दी जुकाम से भी राहत दिलाएगा और आपकी अगर छाती में दर्द है तो उससे भी आपको राहत दिलाएगा और आपको एनर्जेटिक भी फील करवाएगा। तो चलिए इस ड्रिंक को बनाना शुरू करती हूँ। इस ड्रिंक को बनाने के लिए मैं यहाँ पर लिया हूँ 3 छोटे टुकड़ा दालचीनी का, 2 इलायची को मैं इस तरीके से तोड़ दिया हूँ। साथ ही में लिया हूँ 4 लौंग, 2 तेज पत्ता, 8 काली मिर्च, 6 से 7 तुलसी के पत्ते। तुलसी के पत्ते के गुण तो आप लोग जानते ही होंगे। और साथ ही में लिया हूँ 1 टुकड़ा अदरक और काली मिर्च को मैं क्रश करके डालूंगी। और साथ ही में लिया हूँ जेंगरी यानी कि गुड़, आप चाहे तो इसे शहद में भी बना सकते हैं। तो इस ड्रिंक को बनाने के लिए मैं गैस पे एक सॉसपेन रख दिया हूँ और मैं इस सॉसपेन में 4 कप पानी डालूंगी। मैं यहाँ पे 2 लोगों के लिए बना रही हूँ, इसलिए 4 कप पानी डाल रही हूँ। आप अगर 1 लोग के लिए बना रहे हैं तो आप 2 कप पानी डालिएगा, यानी 3 लोगों के लिए बना रहे हैं तो 6 कप पानी आप डाल सकते हैं। और इसे हमें उबालकर आधी क्वांटिटी यानी कि 4 कप पानी को हमें 2 कप पानी बनाना है। तो पानी में उबाल आने का वेट करती हूँ, उसके बाद मैं सारी चीजों को इसमें डालूंगी। तो पानी में उबाल आ चुका है, अब मैं एक एक करके सारी चीजों को पानी में डाल देती हूँ। काली मिर्च और अदरक को मैं क्रश कर लिया हूँ। काली मिर्च को आप क्रश करके ही डालिएगा। और अदरक को भी मैं क्रश कर लिया हूँ। और लास्ट में मैं डाल देती हूँ तुलसी के पत्ते। और अब मैं इस पानी को 10 मिनट मीडियम फ्लेम में ही उबलने के लिए छोड़ दूंगी। हमें इस पानी को 10 मिनट इसी तरीके से उबालना होगा जब तक कि पानी आधी क्वांटिटी में ना हो जाए। तो ड्रिंक को उबलते हुए 10 मिनट हो चुका है और आप लोग देख सकते हैं पानी आधी क्वांटिटी में हो चुका है। तो अब मैं गैस को कर देती हूँ बंद और लास्ट में मैं इसमें डालती हूँ 1 चम्मच हनी हमारी जो काशी है उसे ठीक करने में मदद करेगी। आप चाहे तो स्किप भी कर सकते हैं। और इसे मैं ढककर 5 मिनट इसी तरीके से छोड़ देती हूँ ताकि पानी अच्छे से सारे चीजों के साथ रिलैक्स हो जाए। उसके बाद मैं इसे छानूंगी। तो 5 मिनट हो चुका है, अब मैं ढक्कन उठा लिया हूँ और मैं इस ड्रिंक को छान लेती हूँ। आप लोग इस ड्रिंक को अपने डेली बेसिस में जरूर इंक्लूड कीजिए, आपको बहुत ही हेल्प करेगा ये ड्रिंक। अभी आप लोग जानते हैं कोविड का प्रकोप चल रहा है, तो उस कोविड को हराने में मदद करेगा। इस ड्रिंक को आप लोग जरूर इंक्लूड कीजिएगा। तो अब मैं इसे छान लेती हूँ। आप इस ड्रिंक को बच्चों को भी दे सकते हैं, जैसे कि बच्चे को 4 से 5 चम्मच आप लोग दे सकते हैं। और इस ड्रिंक को हमें गरम गरम ही पीना है, जैसे हम चाय पीते हैं, सिप सिप करके हमें इसे पीना है। बहुत ही हेल्पफुल ये ड्रिंक है, आप लोग जरूर इसे बनाकर पीजिएगा और बहुत जल्दी ही बन जाता है। अगर ये मेरी ड्रिंक की रेसिपी आप लोगों को पसंद आया होगा तो प्लीज मेरी वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन घंटी को जरूर प्रेस कीजिएगा ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुंच पाए। तो चलिए फिर मिलती हूँ एक नई रेसिपी के साथ एक नए दिन। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, अपने घर पे रहिए, सुरक्षित रहिए और हमेशा मुस्कुराते रहिए। बाय बाय।